Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. क्या सामान होना तो मिल जाता अभी तुम लोग को। देखो कितना कितना बड़ा है एक मरल। ये पहला मच्छी है भाई, पहला मच्छी है। ये भी तो करते हैं बड़े बोले तक छोड़ना धागा था उसको, धागा लपट लिया। काटा नहीं बिस्मिल्लाह करके रखो तो बरकत होगी। हां का कुछ बताओ। बात करो पापा। हाँ लगता है पहले मछली है बस कर रहा है। ओके काट तुम हो जब कब की रेडी। इंशाल्लाह mar habis gamma में देखेगा सो mar habis gamma कौन थी जब माशाल्लाह माशाल्लाह किलो के ऊपर थी जी, 1.5 किलो थी नहीं। माशाल्लाह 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 थैली काट ली जब बोलो। आंध्र प्रदेश कड़पा से फिशिंग भाई झुंगे शिकार आई हूँ मैं मरलांग के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ा बहुत चले। और एक बात तो इसको ऐसा पीसा बना लेने का है, झुंगे को छिलको, झुंगे छिलको ऐसा पीसा बना लेने का भाई। और आज जा रहा हूँ मैं शाम को फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह चला है शिकार हो। देखो कितना चला क्या है सब। ये शिकार हो इधर की मच्छी बहुत चोर है भाई, इसलिए शिकार बहुत देर चल रहा है। अगर ना मच्छी ना चोर नहीं तो ना फटाफट चलता है इसका शिकार हो। सहित फिशिंग गेट में क्या सामान होना तो मिल जाता अभी तुम लोग को। देखो कितना कितना बड़ा है एक मरल। बहुत से बड़े बड़े है भाई। ये सब सहित फिशिंग किट में मिल जाता भाई तुम लोग को। गल्ला फिशिना क्या सामान चाहिए तो भी सस्ता सस्ता मिल जाएगा तुम लोग को। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकत भाई। Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.